भाई एक बात कहूँ, इसे कहते हैं हाथ से एरोप्लेन क्रैश। गजब। देखो आज मैं इसे क्रैश करूँगा अपने हाथ से, इस बंदूक से। देखो जब मैं इसे मारता हूँ ना तो ये उड़ता है। तुम भी देखो, मारूंगा तो उड़ेगा। देखते रहो, लाइव अगर देखो भाई। देखो मैं मारता हूँ ना तो ये उड़ता है। देखो ना कैसे कैसे उड़ेगा, कैसे मूवमेंट में उड़ेगा। देखोगे तब नहीं उड़ेगा। देखो कैसे कैसे उड़ता है।